So this is lecture two of Shares and Debentures, Company Accounts and Audit, June 2022, CMA Intermediate. ठीक है, ये lecture two है हमारा. Lecture one में हमने characteristics वगैरह देखे थे कंपनी के, तो मैं आपको ये बता रहा था. Features जो है वो भी हमने थोड़ा discuss किया था. Okay, so we had in perpetual succession, debt insolvency of member, shareholder is not the agent of the company. ठीक है, so company acts through its directors, shareholders are not the agents. Okay, directors are the agents of the company, not shareholders. And directors too have to do it through a proper resolution, board resolution होता है, उसके through ही वो कर सकते हैं. ठीक है, he cannot incur any debt so as to bind the company. ठीक है, तो कोई मेंबर ने कोई उधार ले लिया तो वो मांगने के लिए कंपनी में के पास नहीं आ सकता कोई. ओके, मेंबर हैज टेकन अ लोन फ्रॉम समवन, कंपनी इज नॉट लायबल टू पे इट. ओके, दे कैन नॉट बाइंड द कंपनी विद देयर एक्ट. सेम पर्सन कैन बी अ शेयर होल्डर एंड अ क्रेडिटर, कैन लेंड मनी टू द कंपनी. शेयर होल्डर कैन लेंड मनी टू द कंपनी. सो दिस बेसिकली वाज, आई जस्ट वेंट थ्रू क्विकली बिकॉज यू नो these are things known to you, and what is important here for us is these 8 points. Okay, these 8 points we had already seen, so this is the important thing. Now, books of accounts of a company, there are two main categories. Okay, statutory books and statistical books. Okay, so we are seeing statutory books now. So these are all, because you've got list of books and all that here, so these questions are asked normally because, you know, it's easier to answer point wise, you can answer, so has theory value. ठीक है, so इसका जो है theory में पूछा जाता है. आपके statutory books में क्या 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 आता है? Listed company is under a statutory obligation. Law ने obligate किया है कि registered office में आपको maintain करना है. ठीक है, so so what are the statutory books? It's, I'll tell you how to learn this. Again here, remember 8, it is more than enough. आपके theory के लिए जो है ना 8 आपको याद रखे तो more than enough. 4 marks से ऊपर नहीं पूछेगा list करने के लिए. ठीक है, so इसको भी मैं आपको, ये सारे registers हैं, so I'll group it for you, जैसे आप उसको अच्छे से याद कर सकते हैं कैसे group करेंगे. सबसे पहले तो देखिए register of members और debenture holders, ये दो main. Correct. You have register of members and register of debenture holders. ठीक है, और जब debenture holders की बात हम करते हैं तो company के assets में charge create होता है उनके favor. ये आपको मालूम होगा, है ना, कि in favor of debenture holders a charge is created on the assets of the company. On seeing debenture holders, you should immediately remember charges, register of charges. Okay, 3 you have done. So members is one important, then next is director, correct? So register of directors, then shareholdings of directors, right? Register of directors, shareholdings of directors. Okay, and what is the main job of directors? They make contracts or they take care of the company's contracts, correct? That is their main work, right? So this is how 6 you have already seen. Okay, and then again one more related to directors. Directors will do meetings, right? Regular meetings, and the minutes has to be kept, right? So you have got minutes books, minutes of the meetings. So this is how these 4 you can tie it together, right? And then after this you will have, of course, annual returns is one thing you can remember separately, and 2 more things. Okay, one is register of investments. Okay, the investments which company has made, investment held and their names. So basically register of investments. Okay, last is register of investment in the shares of other companies. So these 2 are also similar. Ye dono is tarah se aap aise group mein isko remember karenge, you can easily remember 8 the way I told you. You can just do it that way. Okay, so then this is register of loans to companies under same management. Okay, that's all. इस तरह से ना, जस्ट रिमेंबर इन ग्रुप्स द वे आई टोल्ड यू, यू कैन इजीली रिमेंबर 8. ठीक है, तो यहां से आगे चलें कि कुछ पूछना, अच्छे क्वेश्चंस ले लेते हैं अभी तो,
एनी क्वेश्चंस यू हैव सो फार यू कैन आस्क मी, फिर हम आगे जाएंगे। सर वो थ्री सेपरेट एलआईपी आप जो बता रहे हैं, हेलो, क्या चीज थ्री सेपरेट एलआईपी करके एक तो बता देना। हाँ अच्छा अच्छा, वो जो है ये याद रखने के लिए है सिर्फ। ओके, जहां भी मैं एक्रोनिम हाँ तो सर आई पूछ रहे आई क्या है? ये एल आई दोनों है, जो ये एल आई है लिमिटेड के लिए एल आई, ये एल आई, ये देखिए मैं अच्छा बताता हूँ फिर ठीक से। है। ये जो एल आई है ना, ये एल आई ये है लिमिटेड, परपेचुअल और जो पी है आपका वो परपेचुअल सक्सेशन के लिए, सक्सेशन ठीक है सर। और ये ट्रांसफर जो है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स के लिए। सू तो सू है, या कैपेबिलिटी ऑफ सुइंग भी बोलते हैं आप, या कैन एंड बी सुड इन ओनली, और वॉलेंटरीली जो है वॉलेंटरी एसोसिएशन। और ये थ्री सेपरेट जो है आपका, तीन बार सेपरेट यूज हुआ है, एक बार सेपरेट लीगल एंटिटी में यूज हुआ है, एक बार सेपरेट प्रॉपर्टी में, एक बार सेपरेट मैनेजमेंट, ऐसा ठीक है। ये सब एक्रोनिम्स, इसका बहुत इंपॉर्टेंस है, जो मेमोरी टेक्निक आप बोलते हैं या जो जो भी आप बोलते होंगे उसको, रिमेम्बरेंस टेक्निक बोलते हैं कुछ लोग, और ये हम लोग अपना अपना भी बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं, इसका कोई रूल नहीं होता, आपको तो मालूम नहीं है, याद रखने के लिए है तो कोई ऐसा सच रूल्स नहीं है उसके, राइट। सो मेरे तरफ से मैं जहां जहां हो सके मैं आपको दूंगा इसे बना के। ओके सो एनी अदर क्वेश्चन? चलो सो विल मूव अहेड। सो यहाँ हम, ये थोड़ा थियरी पार्ट है, स्टैट्यूटरी बुक्स वी सॉ, देन नेक्स्ट इज बुक्स ऑफ अकाउंट। ओके, दिस कम्स अंडर स्टैटिस्टिकल बुक्स, ठीक है, देयर इज वन पार्ट कॉल्ड स्टैटिस्टिकल बुक्स, उसके अंडर ये आता है, ठीक है, लेकिन आपके स्टडी मटेरियल में यूज नहीं हुआ है वर्ड, सो इसको छोड़ देते हैं। सो बुक्स ऑफ अकाउंट्स, सो आई विल ऑल्सो टेल यू हाउ टू रिमेंबर दिस। एवरी कंपनी यहाँ पे ये बोल रहे हैं is required to keep at its registered office books of accounts. Okay, it's required to keep at its registered office books of accounts. So books of accounts kya disclose karna chahiye, what it must disclose, theek hai, here you see sums of money received and expended by the company, theek hai, to paise kitne mile, kitna expense hua aur kiske liye hua matters, theek hai, ye ek hai, then सेकेंड इज सेल्स एंड परचेजेस ऑफ गुड्स, ऑल्दो यहाँ पे गुड्स बोला गया है बट सर्विसेज इज ऑल्सो इंक्लूडेड। लास्ट इज एसेट्स एंड लाइबिलिटीज, ठीक है, तो इसको याद करने का बहुत ईजी तरीका, तो बुक्स में बेसिकली क्या है, ये सारी चीजें आ जानी चाहिए। तो अब ये हम जब फाइनल अकाउंट्स का आप याद करोगे, तो इन फाइनल अकाउंट्स वॉट डू वी हैव नॉर्मली, यू हैव ट्रेडिंग एंड पी एन एल अकाउंट, लेट मी राइट ओनली ट्रेडिंग हियर, ट्रेडिंग एंड पी एन एल अकाउंट, बैलेंस शीट एंड कैश फ्लो, ठीक है, ये ट्रेडिंग में ट्रेडिंग एंड पी एन एल, ये करेक्ट, ये रहता, दिस इज द नॉर्मल थिंग्स विच यू मेंटेन, जस्ट कट योर कैश फ्लो एंड पुट इट ऑन टॉप योर, ओके, इसको बस आप इसको कैश फ्लो को ऊपर कर देंगे, तो ये जो है सम्स ऑफ मनी रिसीव्ड एंड एक्सपेंडेड, ये जो है इट लुक्स लाइक, एक्चुअली ये बोल रहा है ये पी एन एल को रेफर कर रहा है, लेकिन जिस तरीके से लिखा गया है सम्स ऑफ मनी रिसीव्ड एंड एक्सपेंडेड looks like cash flow, right? इसलिए तो सिर्फ याद रखने के लिए। तो ये आप कैश फ्लो हो गया आपका, और ये यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट हो गया सेल्स एंड परचेजेस, और ये हो गया आपका बैलेंस शीट। ये बात याद रखना है कि ये तो ये जो है आपके ईयर एंड के स्टेटमेंट, और ये जो स्टेटमेंट है यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं ये डेली है, रोज ये रिकॉर्ड होगा, ये सब रोज रिकॉर्ड होगा, ठीक है, और ये जो है ये वाला जो पार्ट है ये तो ईयर एंड में होगा, लेकिन मैं ये एनालॉजी बस आपको याद रखने के लिए दे रहा हूँ, ठीक है, व्हाट आई हैव शोन यू हियर इज ओनली फॉर रिमेम्बरिंग दैट सर, ठीक है, बट दीज आर एक्चुअली डेली बुक्स, ओके, ये समझ गए आपको, ठीक है, एनी क्वेश्चंस एट दिस स्टेज? कुछ भी नहीं है, बस जो जितना पैसा खर्च हुआ मिला वो आपको रिकॉर्ड रखना है, कितना सेल परचेज हुआ वो रखना है, एसेट लाइबिलिटी रखना है, बस ये तो अपने को मालूम ही है वैसे, ठीक है। सो बेसिकली हियर व्हाट यू हैव टू डू इज मनी रिसीव्ड एंड एक्सपेंडेड दैट रिकॉर्ड, राइट, सो एंड सो बेसिकली लाइक
cash book kind of thing it's referring to, right? And then here it is sales and purchases, here assets and liabilities. So we already know that these have to be maintained, correct? फाइनल यानी ये बुक्स हम मेंटेन करते हैं ना किसी भी कंपनी तो बस वही है, ठीक है? तो इस तरह से आपको ये सब याद नहीं करना है, ऐसे बड़े बड़े सेंटेंस, ठीक है? क्या क्या है याद रखना है, मेन कीवर्ड्स लिखेंगे ना मार्क्स मिल जाएगा. इफ यू राइट द मेन कीवर्ड्स यू विल गेट द मार्क्स. सी नाउ नेक्स्ट इज वी विल टॉक अबाउट लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फाइनेंस. ओके, दिस इज नथिंग बट द समरी ऑफ दिस चैप्टर, एंटायर चैप्टर. दिस वट एवर वी आर सीइंग, वट आर द लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फाइनेंस. वन इज issue of shares, the share capital. Okay, so we'll study in detail about entire share capital, equity shares, IPO, FPO. Okay, IPO, FPO, rights issue, bonus issue, employee stock option plan. ESOS is employee stock option scheme. This is employee stock option plan. Okay, all these things, it's going to come in detail. Second type of share is preference share, right? And then you have got loan. Sir, ये FPO क्या है? FPO जो है, इसको बोलते हैं follow on public offer. तो जो आपका ये जो है IPO, FPO सब हम देखेंगे अभी आगे जब पढ़ेंगे ना, ये सारी चीजें आएंगी आपकी. तो actually basically आपका ये होता है कि IPO जब बोलते हैं ना, जब पहली बार कंपनी शेयर्स इश्यू करती है उसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग. इसीलिए उसका नाम है इनिशियल है. अब एक बार कंपनी बन गई, ठीक है, अब कंपनी को कुछ नया प्रोजेक्ट चालू करना, फिर से शेयर इश्यू करना चाहती है पब्लिक को, तब बोलते हैं एफपीओ, फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर. कहीं कहीं लूजली इसको फर्दर पब्लिक ऑफरिंग भी बोला जाता है, लेकिन फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर ही उसका रियल टर्म. ठीक है, तो ये जो है, तो ये सब पढ़ेंगे हम आगे, ठीक है? ओके. तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये इस कंपनी का ये कंपनी फॉर ये जो हमारा जो चैप्टर है ना, उसका ये समरी है. यही हमको पढ़ना है अभी आगे, पूरे चैप्टर इसी टॉपिक्स पे पढ़ेंगे हम. नेक्स्ट इज डिबेंचर, ये लोन कैपिटल, ये दूसरा ये है, ये दूसरा अदर लोन से, ठीक है? एंड देन यू हैव समथिंग कॉल्ड प्लॉविंग बैक ऑफ प्रॉफिट. तो ये क्या होता है, प्लॉविंग बैक ऑफ प्रॉफिट्स के बारे में बताता हूँ आपको, ठीक है? एक शेयर है, समझिए, शेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ. एक शेयर है 100 रुपीज का, ठीक है? नहीं, शेयर चलिए जितने का भी हो शेयर. तो एक ये जो प्रॉफिट आया है सपोज मुझे पर शेयर, ठीक है, प्रॉफिट को मैं पर शेयर में कन्वर्ट करके बता रहा हूँ, ठीक है? प्रॉफिट आया है टोटल 100, ठीक है, टोटल है 100 पर शेयर में दे सकता हूँ, लेकिन मैं पूरा नहीं देना चाहता. क्यों? क्योंकि मेरे को कंपनी का डेवलपमेंट में भी रखना है ना, तो मुझे मैं रिटेन कर रहा हूँ, मुझे रिटेन्ड अर्निंग्स बोलते हैं, ठीक है? रिटेन कर रहा हूँ मैं कितना, 20, ठीक है, और बाकी जो है ना डिविडेंड दे रहा हूँ 80. सो इफ आई रिपीट दिस इन इंग्लिश, दिस इज राइट, यू नो आई एम, दिस इज अ पर शेयर स्टेटमेंट. Okay, so profit available per share now total is 100. I can give 100 to them. Okay, but I am retaining 20. Okay, because I want to use it for company's development. Okay, so this directors take a call on how much to retain. Okay, shareholders do not have a right. Directors take a call. Okay, how much to retain. So, and then remaining 80 will be given as dividend. So this retained earnings of 20, what you are seeing here, ये जो retained earning है, इसी का और एक नाम है plowing back of profits. Plowing back है ना, हमारे profits को वापस हम लेके आ रहे हैं business में, उसको बोलते हैं plowing back of profits. So basically it talks about retained earnings. ठीक है, समझ गया? तो ये चार चीजें हैं, इसके ऊपर हमारा main चालू होगा. सबसे पहले हम shares की बात करेंगे, अगले काफी सारे लेक्चर्स हमारे शेयर में जाएंगे, शेयर्स में जाएंगे, ठीक है? ये चैप्टर हमको हमारा टारगेट है टू कंप्लीट इट दिस मंथ. तो ये सिर्फ दो स्लॉट्स में तो होने वाला नहीं, तो तीसरा स्लॉट एक ढूंढना पड़ेगा हमको. ओके, सो चलिए, तो आई थिंक वी कैन क्लोज इट नाउ, ठीक है? कि 8 बजे से हमारा टैक्स का चालू होगा लेक्चर.
फिर या नेक्स्ट इसमें हम इश्यू ऑफ शेयर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, इसमें जो टाइप्स ऑफ कैपिटल वो सब थोड़ा बहुत चीज है, फिर जनरल एंट्रीज एंड ऑल वन प्रॉब्लम एटलीस्ट नेक्स्ट इससे चालू हो जाएगा हमारा, ठीक है। इट्स ए गुड इंटरेस्टिंग टॉपिक, ये बहुत अच्छा टॉपिक है। कंपनी अकाउंट्स इन जनरल इज अ गुड टॉपिक, इंटरेस्टिंग, ठीक है। कुछ क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो फिर हम क्लोज करेंगे। सर बोलिए। सर ये एक टारगेट कब तक का आप लोगों का सिलेबस खत्म करने वाला, ये कंपनी अकाउंट्स? कंपनी अकाउंट देखिए, टोटल जो कंपनी अकाउंट्स का टारगेट अप्रैल है, आपके सारे सब्जेक्ट्स का टारगेट अप्रैल है, अप्रैल के पार हम नहीं जाना चाहते क्योंकि मई हमको रिवीजन के लिए रखना है, तो कैसे भी करके अप्रैल में करेंगे। आप इंटरनली मैं बता रहा हूँ आपको, जो मेरा फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर का मेरा टारगेट है फेब, ताकि मैं मार्च ऑनवर्ड्स जाफर सर को दे दूं बाकी चैप्टर्स के लिए। तो इसके लिए जो है मुझे ये एक बहुत बड़ा चैप्टर है, यू विल रियलाइज जैसे हम आगे आगे जाते हैं ना, इट्स ए ह्यूज टॉपिक, बहुत बड़ा चैप्टर है, क्योंकि दो चैप्टर को एक बनाया गया चैप्टर है, इसीलिए थोड़ा सा हमको एक्स्ट्रा टाइम निकाल के कहीं से देना पड़ेगा। तो अपन ठीक है, देखते हैं, मैं ग्रुप में डालूंगा, लेट्स सी, विल फाइंड सम।